अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड। ये जो गाड़ी है इसके अंदर से बहुत आवाज़ आ रहा है। तो देखिए इस तरफ का जो चक्का है उसको उठा के मैं आप लोगों को साउंड सुना देता हूँ। तो देखिए गाड़ी जब चल रहा है तो घड़ घड़ करके आवाज़ आ रहा है और एक झटका ले रहा है। तो देखिए ये बहुत सारा कारण की वजह से हो सकता है, तो हम चेक करके देखेंगे। तो देखिए इस तरफ का भी उठा दिया चक्का, पहले उस तरफ का चेक किया तो इस तरफ भी चेक करके देख रहा हूँ। तो देखिए झटका लेके रुक जा रहा है और अंदर से घड़घड़ाते आवाज़ आ रहा है। तो ऐसा वीडियो और भी बहुत सारा दिया हुआ है चैनल में, लेकिन उसका मोटर ख़राब था। तो इसका भी हम देखते हैं कि क्या चीज़ ख़राब है इसका। एक आप लोगों को पता है जब भी मैं कुछ रिपेयरिंग करता हूँ उसको डायरेक्ट आप लोगों को दिखाता हूँ कि क्या चीज़ का फॉल्ट है ये। तो देखिए जब भी चक्का को घुमा रहा हूँ तो घड़घड़ाते आवाज़ आ रहा है, और देखिए हाथ से भी घुमा के देख रहा हूँ तभी भी घड़घड़ा के आवाज़ आ रहा था। तो देखिए इसका जो मोटर है उसको निकाल लिया। अब मोटर को चला के देख रहा हूँ तो स्मूथली घूम रहा है। इसका मतलब है कि इसका मोटर शॉर्टिंग वगैरह को प्रॉब्लम नहीं है, या तो सेंसर वगैरह अगर ख़राब होता है तभी भी घड़घड़ा के आवाज़ आता है, तो वो वाला प्रॉब्लम नहीं है। इसका जो प्रॉब्लम है वो पिनियम के अंदर ही कुछ होगा। तो इसका पिनियम को खोल के भी आप लोगों को दिखाते हैं एक बार। तो देखिए यहाँ पे भी आप लोगों को कैमरा लगता है अंदर नहीं जा रहा है। तो मोटर को तो खोल लिया, फिर भी हाथ से घुमा के देखिए कितना टाइट लग रहा है यहाँ पे, और कभी कभी रुक जा रहा है। हाथ से घुमा रहा है तभी भी कभी कभी रुक जा रहा है। तो देखिए रुक गया। तो यही प्रॉब्लम है इसका। चलते चलते ऐसा लग रहा है कि गाड़ी रुक जा रहा है और बहुत आवाज़ आ रहा है अंदर से। तो चलिए इसका जो पिनियम है उसको निकालते हैं, गियर बॉक्स को खोल के देखते हैं कि इसके अंदर क्या चीज़ का फॉल्ट है। और गियर बॉक्स खोलना उसको सेटिंग करने का वीडियो बहुत सारा दिया हुआ है मेरे चैनल में। तो इसमें सिर्फ आप लोगों को दिखाएंगे कि क्या चीज़ का फॉल्ट है इसमें, और बाकी वो वाला वीडियो जाके आप देख सकते हो कि किस तरह से उसको सेटिंग करना है। ये किस कारण होता है वही दिखाएंगे आज आप लोगों को खाली। तो वीडियो को पूरा देखिए। तो देखिए इसके अंदर कुछ फॉल्ट नहीं है। देखिए इसका जो गियर बॉक्स है इसके अंदर ज़रा सा भी ऑयल नहीं था, इसका ऑयल पूरा ख़त्म हो गया था। तो गियर बॉक्स के अंदर बोले तो ऑयल है ही नहीं। और देखिए ये वाला प्रीमियम जो है वो बहुत टाइट हो गया है। इसके अंदर लगता है स्टार प्रीमियम वगैरह ख़राब हो गया है, इसका दांता वगैरह सब ख़राब हो गया, इसके वजह से ये बहुत टाइट हो गया और इसके वजह से ही ऐसा प्रॉब्लम आ रहा है। तो हमको क्या करना है, अगर आप लोग चाहते हो कि इसके अंदर जो प्रीमियम वगैरह है वो चेंज करना चाहते हो तो चेंज कर सकते हो, या तो आप इसको नया लगा सकते हो। मैं तो इसको चेंज करके नया ही लगा देंगे, इसको बदल के दूसरा वाला लगा देंगे। इसमें सिर्फ आप लोगों को दिखा देते हैं कि क्या चीज़ का फॉल्ट है और ये अगर फॉल्ट होता है तो क्या प्रॉब्लम आता है। तो देखिए इसका जो गियर बॉक्स है उसको एक बार देख लीजिए। इसमें ज़रा सा भी ऑयल नहीं था, इसके वजह से ऐसा प्रॉब्लम हुआ है। तो देखिए बाकी इसका सब कुछ लगता है कि सही है, कुछ भी ख़राब नहीं है। पहले ही समझ में आ गया कि इसका प्रीमियम का प्रॉब्लम है। तो आप लोगों को दिखा भी देता हूँ कि कैसे समझ में आएगा कि आपको कि प्रीमियम का प्रॉब्लम है कि दूसरा चीज़ का। तो देखिए इसका जो डबल गियर है वो भी ठीक है, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है, और बियरिंग में भी कोई दिक्कत नहीं है। तो इसको मैं सफाई कर लेंगे, इसको पूरा केरोसिन से इसको अच्छी तरह से सफाई करके फिर लगाएंगे इसको। तो देखिए इसको तो सफाई कर लिया, अब ये वाला प्रीमियम को लगाने वाले हैं मैं। तो देखिए ये कितना लूज़ है, लेकिन वो वाला हाथ से घूम नहीं रहा था। तो एक बार जो एक्सेल है उसमें भी लगा के आपको दिखाते हैं। ये वाला पुराना वाला है, तो इसको एक्सेल में लगा के घुमा के देखते हैं। अगर सही रहेगा तो घूमना चाहिए, लेकिन देखिए ये बहुत टाइट है, ऐसे नहीं घूम रहा है। देखिए कितना टाइट दिख रहा है, ये ऐसे में नहीं घूम रहा है। तो जो नया वाला है उसको घुमा के आप लोगों को दिखा देते हैं। अगर अच्छा रहेगा तो वो स्मूथली घूमेगा, और आप अगर उंगली डाल के भी घुमाओगे तभी भी स्मूथली घूमेगा। तो देखिए इस एक्सेल के अंदर लगाया और घुमा रहा हो तो देखिए स्मूथली घूम रहा है। तो अच्छा प्रीमियम का यही एक पहचान है, और जब ख़राब हो जाएगा उस टाइम ये बहुत बोले तो टाइट हो जाएगा। तो आज आप लोगों को यही दिखाने के लिए ये वीडियो बनाया। बाकी इसको रिपेयरिंग का वीडियो मेरे चैनल में दिया हुआ है, वो वाला जाके आप देख सकते हो। तो मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और बगल में जो घंटे का बटन है उसको दबा के ऑल नोटिफिकेशन को कर दीजिए। और मेरे वीडियो अगर आप लोग अच्छा लगता होगा तो लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। तो देखिए उसको मैं फिटिंग कर दिया, अब आप लोगों को चला के भी एक बार दिखाते हैं। वो वाला प्रॉब्लम ख़त्म हो गया। अब
और बहुत सारे आदमी मुझे कॉल करते हैं। तो आप लोगों को बोलना चाहूँगा कि मुझे अगर कोई ज़रूरत है, आप लोगों को काम के बारे में पूछना है तो शाम को 7 बजे से 9 बजे तक कीजिए। और अगर डिवाइस चाहिए तो मुझे कभी भी कॉल करके ऑर्डर कर सकते हो। लेकिन अगर काम के बारे में पूछना है तो 7 बजे से शाम को 9 बजे तक कॉल कर सकते हो, क्योंकि मैं दूसरा टाइम पे बिज़ी रहता हूँ, इसलिए मैं कॉल उठाता भी हूँ फिर भी ज़्यादा बात नहीं कर पाता हूँ। तो थैंक्स फॉर वॉच।